चीनी उतना ही, घी उतनी ही सूजी, तभी हमारी सूजी अच्छी बनती है, खिली खिली। हलवा हमारा तैयार हो गया है। यहाँ पे मैंने दिया है हलवे में डालने के लिए बादाम, काजू, किशमिश। हलवे में डाल देंगे, अच्छे से मिला देंगे। सूजी का हलवा बनके रेडी हो गया है। अगर आपको वीडियो पसंद आई, लाइक शेयर फॉलो करना ना भूलें और सब्सक्राइब करें। आप भी ज़रूर बनाएं इस तरह से, बहुत ही ईजी है बनाना।